देखो बच्चों, यहाँ पर तो मिनी ट्रैक्टर है बच्चों। वाह! और देखो बच्चों, इसके पास में ओहो, एक और मिनी ट्रैक्टर खड़ा हुआ है। बहुत अच्छा। और देखो बच्चों, अरे वाह! एक और मिनी ट्रैक्टर, बहुत बढ़िया। और ये देखो, इसके पास में एक और ट्रैक्टर। वाह! देखो बच्चों, यहाँ पर तो बहुत सारे मिनी ट्रैक्टर खड़े हुए हैं। ये क्यों खड़े हुए हैं? अरे ये क्या बच्चों, इस ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली तो नहीं है। ट्रॉली कहाँ चली गई? और ये देखो बच्चों, इस ट्रैक्टर के पीछे भी ट्रॉली नहीं है। वो कहाँ चली गई? और ये क्या, यहाँ पर भी ट्रॉली नहीं है। और ये देखो बच्चों, यहाँ पर भी नहीं है। इन सभी ट्रैक्टर की ट्रॉलियाँ कहाँ चली गई बच्चों? देखते हैं कहाँ हैं। अरे ये क्या, इस गड्ढे में ये क्या है बच्चों? ओहो, ये तो मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली है जो गड्ढे में पड़ी हुई है। और ये क्या, एक और ट्रॉली गड्ढे में। और ये देखो बच्चों, एक यहाँ पर भी गड्ढे में है। और ये देखो बच्चों, सभी ट्रॉलियाँ तो इस गड्ढे में है। लेकिन बच्चों, ये ट्रैक्टर तो बाहर है। इनकी सारी ट्रॉलियाँ गड्ढे में गिर गई। चलो बच्चों, हम इन सभी को बाहर निकालेंगे। चलो चलो, पहले इसको बाहर निकालते हैं। चलो चलो, बाहर हो जाओ और इस ट्रैक्टर में जोड़ेंगे। वाह! और चलो चलो बच्चों, इस ट्रॉली को बाहर निकालेंगे। चलो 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 चलो। वाह! इसको भी ट्रैक्टर में जोड़ देंगे। और बच्चों, इसको भी बाहर निकालेंगे। चलो चलो। वाह! बहुत बढ़िया। और इसको भी गड्ढे में से बाहर निकालेंगे। ये देखो बच्चों, इस वाले गड्ढे में से तो ये देखो, सारी ट्रॉलियाँ बाहर निकल गईं। वाह! लगता है बच्चों, ये ट्रैक्टर आए थे अपनी ट्रॉलियों को लेकर के मिट्टी लेने, लेकिन इस गड्ढे में इन सभी की ट्रॉलियाँ गिर गई हैं। चलो कोई बात नहीं है, हमने सभी ट्रॉलियाँ निकाल दी बच्चों। अब सभी ट्रैक्टर की ट्रॉलियों में मिट्टी भरते हैं बच्चों, इसी वाले गड्ढे में से। ये देखो, मिट्टी भरने के लिए फावला है हमारे पास। चलो यहीं से खुदाई करके मिट्टी भरते हैं। बहुत बढ़िया। और भरेंगे बच्चों, ये देखो, और भरेंगे। वाह बच्चों, एक ट्रॉली तो भर गई। चलो चलो, अब इस ट्रॉली को भरेंगे बच्चों। यहीं से खुदाई करके इसको भी भरेंगे। बहुत बढ़िया। और करते जाएंगे। वाह! ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली भी भर गई। अब इस ट्रॉली को भरते हैं। वाह! देखो बच्चों, ट्रॉली भरने में तो बहुत मज़ा आ रहा है मिट्टी से। वाह! ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली भी बड़े आसानी से भर गई। अब इसको भी भरेंगे बच्चों। ये देखो। वाह! और भरेंगे बच्चों। ये देखो बच्चों, सारी ट्रॉलियाँ तो हमने देखो मिट्टी से भर दी हैं। वाह! कितनी अच्छी अच्छी ट्रॉलियाँ भरी हैं बच्चों। बहुत बढ़िया। चलो चलो, मिनी ट्रैक्टर एक एक करके सभी अपनी अपनी ट्रॉलियों को लेकर जाओ। मिट्टी तो भर गई है। चलो चलो ट्रैक्टर, पहले तुमको ही जाना पड़ेगा। चलो चलो, मिट्टी लेकर जाओ। वाह! बहुत बढ़िया। अब ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा। चलो चलो, तुम भी जाओ, जाओ जाओ। बहुत अच्छा बच्चों, वो ट्रैक्टर भी गया। अब बच्चों, इस ट्रैक्टर की बारी है। चलो चलो, तुम भी जाओ मिट्टी लेकर। वाह बच्चों, वो ट्रैक्टर भी चला गया। अब बच्चों, ये ट्रैक्टर जाएगा। चलो चलो, तुम भी जाओ लेकर, जाओ जाओ। वाह! देखो बच्चों, सारी ट्रॉलियों में मिट्टी चली गई। इस वाले गड्ढे में से भर दी। बहुत बढ़िया, सारे ट्रैक्टर चले गए। बच्चों, आज की वीडियो में इतना ही। बाय बाय बच्चों।